नमस्कार दोस्तों, जय हनुमान जय होम्योपैथी। तो आज आपको एक ऐसी मेडिसिन के बारे में बताने वाला हूँ जो हर बार एग्जाम में आती है। तो वो मेडिसिन का नाम है हेपारसल्फ। सोर्स है मिनरल किंगडम, कॉमन नेम है सल्फेट ऑफ लाइन। डॉक्टर हनुमान सर ने प्रूव की थी। टेम्परामेंट की बात करते हैं, इरिटेबल टेम्परामेंट देखने को मिलता है, डायथेसिस, तो स्क्रूपुलस और लिम्फेटिक, थर्मल, तो वेरी चिली मेडिसिन है। साइड एफिनिटी की बात करें तो राइट। तो अब वीडियो को स्टार्ट कर। तो हमारी जो हेपारसल्फ मेडिसिन है वो कौन से सिस्टम पे एक्शन करती है? तो लिम्फेटिक्स, रेस्पिरेटरी सिस्टम, स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन पे ये ज़्यादा एक्शन करती है। तो ये हुई हमारी स्पीड ऑफ एक्शन की बात की, कौन से सिस्टम पे वो मेडिसिन ज़्यादा इफेक्ट करती है। तो हम आगे देखते हैं। तो ये वही बात। अब बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन की। तो जो हेपारसल्फ की मेडिसिन है वो कैसी दिखती है? सुटेड टू लिम्फेटिक कॉन्स्टिट्यूशन विथ लाइट हेयर, लाइट कॉम्प्लेक्स और फ्लैबी मसल। मतलब कि जो पेशेंट होता है उसका फ्लैबी मसल उसके अंदर देखने को मिलता है। अब बात करते हैं मोस्ट सिम्टम जो हर बार आपको लिखने होते हैं। वो सिम्टम है गाइडेड सिम्टम या कीनोट सिम्टम। एलिवेट फ्रॉम की बात करें तो स्लाइटिस एक्सपोजर टू कोल्ड, एबिस ऑफ मर्क्यूरी, सप्रेस स्किन अफेक्शन। फर्स्ट रेस की बात करें तो इन द मॉर्निंग suppuration especially when given in low of moderate potency, hypersensitive physically and mentally, hot fermentation देखने को मिलता है, amyloids, hyper impulsive, hosty in drinking in speech, heavy perspiration, मतलब कि उसको जो परसेवा होता है वो ज़्यादा देखने को मिलता है, even after slightest exertion, which is a short and offensive, highly chilly medicine है। Imagine he can feel the wind if a door is open in next room. All the discharge are short. The slightest injury causes suppuration. Always want to be covered. Calcaria calm. Sweating patient. यहाँ पे मैं कुछ पिक रखे हुए हैं जो आपको इजीली याद रख सकते हैं। तो आप दिया गया है टेंडेंसी टू सपुरेट, हाइपोसेंसिटिव टू कोल्ड। अब बात करते हैं माइंड की। तो माइंड के अंदर आता है ओवर सेंसिटिव मेडिसिन, फिजिकली एंड मेंटली। द स्लाइटेस्ट कॉज इरिटेट सीम हास्टिसमी, एंग्री एट द लिस्ट ट्रिवियल, और रीजनली एंग्रियस इवनिंग एग्रेवेट, इरिटेबल, ओवर सेंसिटिव और रीजनेबली एंजियस। अब बात करते हैं हेड की। जो हेपारसल्फ की मेडिसिन है उसका हेड कैसे दिखता है? तो राइट साइड हेडेक दिखने को मिलता है, हेडेक विथ वर्टिगो व्हेन शेकिंग द हेड ऑफ राइडिंग। तो ये हुई हमारी हेड की बात। अब बात करते हैं कि जो आगे जो हेपारसल्फ की मेडिसिन है वो किस पे काम करती है। तो आइस, तो आइस के अंदर कॉर्नियल अल्सर देखने को मिलती है, इरिटेट्स विथ पस इन एंटेरियर चैम्बर, प्रूलेंट कंजक्टिवाइटिस। ये मेडिसिन कंजक्टिवाइटिस के अंदर भी सबसे ज़्यादा इफेक्ट करने वाली है। तो आपको कंजक्टिवाइटिस हुई है तो मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम की। कफ व्हेन एनी पार्ट ऑफ द बॉडी इज कवर्ड, एक्सपोजर टू ड्राई वेट वाइन, सेंसेशन एज इफ प्लग एड ऑफ अ स्प्लिंटर इन द थ्रोट। ये हुई सेंसेशन की बात। अब बात करते हैं कैरेक्टर। तो ड्राई, क्रॉपी, चॉकिंग, स्ट्रेंगिंग, क्रॉप आफ्टर द एक्सपोजर टू ड्राई कोल्ड, वेस्ट वाइन। माउथ, तो माउथ कैसे दिखता है? तो अल्सर ऑन गम्स एंड माउथ, पस फॉर्मेशन इन डिकेड टूथ, लीड्स टू ऑफेंसिवनेस ऑन द ओरल कैविटी। ये हुई हमारी माउथ की बात। तो अल्सर देखने को मिलता है, पस फॉर्मेशन देखने को मिलता है और ऑफेंसिवनेस उसके ओरल कैविटी के अंदर देखने को मिलता है। अब बात करते हैं जीआईटी रेक्टम के बारे में। तो स्टूल, तो उसका स्टूल सॉफ्ट क्ले कलर ऑफेंसिव स्टूल होता है, रोज ऑफ पावर ऑफ एक्सपेल इवन अ सॉफ्ट स्टूल। मतलब कि उसको जब स्टूल पास करना होता है तो उसको ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है। तो ये हुई हमारी जीआईटी सिस्टम की बात, जिसके अंदर आप हेपारसल्फ यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं यूरिनरी सिस्टम की बात। तो वायरस फ्लोरी विदाउट फोर्स, ड्रॉप्स वर्टिकली ड्यू टू नो फोर्स इन वायरिंग,
weakness of bladder in older man feels as if some urine always remain। तो यहाँ पे दिया गया है कि वायरल स्लोली वीकनेस देखने को मिलती है यूरिनरी सिस्टम के बाद। अब बात करते हैं स्किन के बाद। तो अनहेल्दी स्किन, द स्लाइटेस्ट इंजरी कॉज सपुरेशन, द स्किन एफेक्शन इज एक्सट्रीमली सेंसिटिव टू टच, हेपा सेल्स may open the abscess and hasten the cure. When HEPA fails, Silicea completes the cure when indicated. HEPA can usually in every skin affection when the suppuration as well mark features। तो ये आप पे बहुत ही इम्पोर्टेंट स्किन दी गई है HEPA सेल की। अब बात करते हैं मोडालिटी की। मोडालिटी के अंदर एग्रेवेशन और एमुलेशन आता है। तो एग्रेवेशन उसको कोल्ड इन जनरल, कोल्ड एयर, अनकवरिंग, ईटिंग ऑन, ड्रिंकिंग कोल्ड, टच, लाइनिंग ऑन पेनफुल साइड। एमुलेशन की बात करें तो वार्मथ इन जनरल, रैपिंग ऑफ हॉट फर्मेंटेशन। आप ये हुई मोडालिटी की बात जिसके अंदर एग्रेवेशन और एमुलेशन दी गए हैं कि मतलब कि पेशेंट को कैसे अच्छा लगता है और कैसे नहीं। तो होम्योपैथी वाला चैनल है उसको आप सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं कुछ भी वीडियो रखूँ वो आपके फ़ोन के अंदर डायरेक्ट आ जा सके।